मेरे नाम है सहयोगी रणबीर सिंह राणा। रणबीर आज तो गल हुई है, वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, हालात बदल दिए। एक पासे सुखजिंदर सिंह रंधावा दे घर दे बाहर टोल ते ओ वेसन दे लड्डू ते दूजे पासे चरणजीत चन्नी जेडे ने ओ पंजाब दे नवे मुख्यमंत्री ऐलाने जांदे ने। बिल्कुल, बहुत वड्डा ट्विस्ट इस नु कहा जा सकदा है, क्योंकि जिस ढंग दे नाल तुसीं देखो कि चीज़ां जिहड़ियां बदलियां ने, तां इह सवाल इस करके हुण पैदा हो गया कि आखिर चरणजीत सिंह चन्नी दे नां ते ऐन आखरी समें मोहर ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਗਈ। ਇਹ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਸੁਮਨ, ਕਿ ਆਖਿਰ ਅਜਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰੇ 24 ਘੰਟੇ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਨਾਮ ਆਇਆ ਅੰਬਿਕਾ ਸੋਨੀ ਦਾ ਆਇਆ, ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਦਾ ਆਇਆ, ਜਾਂ ਭਾਰਤ ਭੂਸ਼ਣ ਆਸ਼ੂ ਦਾ ਆਇਆ, ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਦਾ ਆਇਆ, ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ ਦਾ ਆਇਆ, ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਆਇਆ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਐਨ ਆਖਰੀ ਸਮੇਂ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਪਹਿਲਾ ਦਲਿਤ ਸੀਐਮ। ਚਾਹੇ ਹਾਈਕਮਾਂਡ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸੀਐਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਜਾਊਗਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਡਿਪਟੀ ਸੀਐਮ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਚਰਚਾ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਰੁਣ ਚੌਧਰੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਚਰਚਾ ਆ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਹੁਣ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦਾ ਪੱਤਾ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬਰਾਦਰੀ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਸਟ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਰਿਜ਼ਰਵ ਕੈਟਾਗਰੀ ਜਿਹੜੀ ਦਲਿਤ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਜਾਂ ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਚਿਹਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਸਭ ਨੇ ਕਿਆਸ ਲਾਉਣੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜਾਂ ਡਿਪਟੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਰੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਨੀ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਉਸ ਰੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਤੂ ਹੋ ਗਏ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਆਖਿਰ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਇਆ ਕਿਵੇਂ, ਕਿਸ ਨੇ ਬਣਾਇਆ, ਕੀ ਕਾਰਨ ਰਹੇ, ਇਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ। ਦਰਅਸਲ ਹੋਇਆ ਇੰਜ ਕਿ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਮੋਹਰ ਲੱਗ ਗਈ। ਮੋਹਰ ਜਦੋਂ ਲੱਗ ਗਈ ਤਾਂ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ, ਅਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਪਿਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਊਟ ਹੋ ਗਏ। ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਰੁੱਸ ਗਏ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਖੁਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈਗਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦਲਿਤ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਓ। ਜੀ, ਤਾਂ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਹਾਈਕਮਾਨ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਫਿਰ ਖਬਰ ਇਹ ਆਈ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਮੁੜ ਤੋਂ ਅੰਬਿਕਾ ਸੋਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ, ਅੰਬਿਕਾ ਸੋਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਵੀ ਖਬਰ ਆਈ ਕਿ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦਿੱਲੀ ਲਈ ਰਵਾਨਾ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਰ ਉਸੇ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਜਦੋਂ ਰਵਾਨਾ ਹੋਣ ਦੀ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਤਾਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ JW ਮੈਰੀਏਟ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਹਰੀਸ਼ ਰਾਵਤ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਨੇ ਉਹ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਰੰਤ ਬਾਅਦ ਉਸੇ ਦੇ 5 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨ ਨਾ ਬਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਰੋਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਰੋਲ ਹੈ। ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਦੋਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਯੂ ਟਰਨ ਕਦੇ ਵੀ ਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਟਵਿਸਟ ਕਦੇ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਉਹੀ ਟਵਿਸਟ ਹੈ, ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਕਾ ਸੂਤਰ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਸ ਹੁਣ ਰਸਮੀ ਐਲਾਨ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੰਥਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਲਾਨ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਇਸ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਵਿਕੀਪੀਡੀਆ ਤੇ ਅਪਡੇਟ ਜਿਹੜੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ 16ਵੇਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ, ਢੋਲ ਵੱਜਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਲੱਡੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ SSP ਬਟਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਸੁਮਨ ਕਿ ਰਾਜਪਾਲ ਤੋਂ ਸਮਾਂ ਤੱਕ ਲੈ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਰਾਜਪਾਲ ਤੋਂ ਸਮਾਂ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਐਨ ਆਖਰੀ ਵਕਤ 'ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਅਪਡੇਟ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਡੇਲੀ ਸੋਪ ਜਿਹੀ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹੀ ਅਪਡੇਟ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਪਡੇਟ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਟਵਿਸਟ ਜਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਯੂ ਟਰਨ ਲਿਆ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ JW ਮੈਰੀਏਟ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਕੁਝ ਹੀ ਪਲ ਬਾਅਦ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਬਤੌਰ CM ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਮੁਖਾਤਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਬਾਹ ਫੜ ਕੇ ਉਹ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਖੜਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਬਾਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਈ ਘੰਟੇ ਪਿਕਚਰ 'ਚੋਂ ਆਊਟ ਰਹੇ,
फिर जे डबल्यू मैरियट पहुँचे, फिर हरीश रावत जिहड़े ने वो एक ट्वीट करते हैं जिस दे विच वो कहिंदे ने कि मैनू खुशी हो रही है ये दसण दे विच कि सरबसंमति दे नाल चरणजीत सिंह चन्नी नू विधायक दल का आगू जिहड़ा वो चुन लिया जाता है। तो फिर 6:30 का राजपाल तो समा लिया जाता है। नवजोत सिंह सिद्धू समेत तमाम विधायक जिहड़े चरणजीत सिंह चन्नी दे नाल वो राजभवन पहुँचते हैं, तो राजभवन में जिहड़ा बहुमत वाला एक सिग्नेचर वाली लैटर है वह दिती जाती है। तो हुण पंजाब दे अगले मुख्यमंत्री जिहड़े ने चरणजीत सिंह चन्नी बन चुके हैं। तो यह भी वड्डी गल आ सुमन के कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बड़े खुले दिल दे नाल चरणजीत सिंह चन्नी नूं शुभकामनावां भेजियां ने। उन्होंने कहा है कि मेरी दा स्वागत कीता, बिल्कुल हाईकमान दे इस फैसले दा स्वागत कीता है। कल दो मते पाए गए सन, जदों विधायक दल दी मीटिंग हुंदी है तां पहले मते दे विच कैप्टन अमरिंदर सिंह दा धन्नवाद ते उहनां वल्लों कीते गए पंजाब दे हित विच कीते गए कम्मां नूं गिणाया गया, ते दूजे मते विच कहा गया कि हुण इह जिहड़ा अधिकार है फैसला लैण दा अधिकार है हाईकमान दे कोल है, सोनिया गांधी जिहड़े ने उह फैसला लैणगे। ते अज पहला जिहड़ा फैसला है, फैसले बदले गए ने। पहला फैसला सुखजिंदर सिंह रंधावा ते जदों सहमति नहीं बनी नवजोत सिंह सिद्धू जिहड़े ने उह जे डबल्यू मैरियट पहुंचदे ने तां फैसले बदले जांदे ने, मंथन हुंदा है, आखिरकार जिहड़ी मोहर लगदी है उह चरणजीत सिंह चन्नी दे नाम ते लगदी है। तां पंजाब नूं चाहे 4 तों 5 महीनियां दे लई ही पर नवां सीएम मिल चुका है, चरणजीत सिंह चन्नी ने पंजाब दे नवे मुख्यमंत्री। बिल्कुल, इस दे नाल ही चरणजीत सिंह चन्नी पहले दलित मुख्यमंत्री ने पंजाब दे, क्योंकि पंजाब दे विच जदों तो पंजाब सूबा बनिया उदों तो कोई भी दलित सीएम जिहड़ा उह नहीं बनिया है। तो हुण किस तरह की जिहड़ी अगवाई पंजाब दी करदे ने, वागडोर जिहड़ी आ चरणजीत सिंह चन्नी नूं संभाल दित्ती गई है, ते पंजाब दा जिहड़ा कप्तान है नवां उह चरणजीत सिंह चन्नी होणगे। कांग्रेस नूं किवें अगे लैके चलदे ने इह वड्डा सवाल है। नवजोत सिंह सिद्धू की कुछ करदे ने, किस तरह के फैसले आउण वाले समें दे विच कीते जांदे ने, बहुत उहनां दीआं जिहड़ीआं तस्वीरां ने चाहे उह ट्रोल हो रहीआं होण जां कुछ लोक उहनां नाल तस्वीरां जिहड़ीआं उह वी पा रहे ने, बहुत तरहां दे जिहड़े इल्ज़ाम पिछले समें दे विच चरणजीत सिंह चन्नी ते लगदे रहे। उह किसे वी सियासी सफर जिहड़ा है किसे दा वी हुंदा है उह उतरा चढ़ाव वाला ही हुंदा है। पर तुहानूं दस दिआं कि 2007 दे विच चरणजीत सिंह चन्नी पहली बार श्री चमकौर साहब हलके तो आज़ाद चोण जिते, तो उन्होंने कांग्रेस पार्टी दे वल्लों टिकट नहीं सी दित्ती गई हैगी। उस तो बाद चरणजीत सिंह चन्नी जिहड़े ने 2012 दे विच कांग्रेस पार्टी तो इलैक्शन लड़दे ने, सतवंत कौर संधू नूं मात देंदे ने, फिर 2017 दे विच कांग्रेस पार्टी दे वल्लों चोण लड़दे ने अते मुड़ तो विधायक जितदे ने। 3 वार दे विधायक ने चरणजीत सिंह चन्नी, नगर कौंसल दे विच पहला MC रहे खरड़, फिर प्रधान भी बने, तो MC तो उन्हां दा मुख्यमंत्री तक का यह सफ़र है जिहड़ा काफ़ी उतरा चढ़ाव वाला रहा है। तो हुण नवजोत सिंह सिद्धू के करीबियां दे विचों एक सन, जिस दिन तृप्त रजिंदर सिंह बाजवा, सुखजिंदर सिंह रंधावा जां चरणजीत सिंह चन्नी दी एक मीटिंग हुंदी है, नवजोत सिंह सिद्धू दी मीटिंग हुंदी है, तां उस दे विच चरणजीत सिंह चन्नी ही सब तो पहला मीडिया दे अगे आ के कहिंदे ने कि कैप्टन अमरिंदर सिंह उह कम नहीं कर सकदे जिहड़े कम 5 सालां 'च करने चाहिए सन, जिहड़े वादे लोकां दे नाल असीं कीते सन उह जिहड़े वादे हैं उह कैप्टन अमरिंदर सिंह ने फुलफिल नहीं कीते। तो इस करके हुण समा आ गया कि हाईकमान नूं कैप्टन अमरिंदर सिंह नूं बदल देना चाहिदा है। हुणे देखना होएगा कि जिहड़ियां शिकायतां मुख्यमंत्री जदों उदों कैप्टन अमरिंदर सिंह सन ते चन्नी जिहड़ियां शिकायतां कर रहे सन कि उहनां शिकायतां नूं आप दूर करदे ने, कि पंजाब वासियां दीआं उम्मीदां जिहड़ियां ने जिन्हां ते अक्सर पाणी फिरदा रिहा है कि उहनां उम्मीदां नूं नवें बणे मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी पूरा करेंगे, कि लोकां नूं मिलणगे, विचरणगे लोकां दे विच, कि पिछली जिहड़ी शिकायत सी मुख्यमंत्री तों इस वार उह शिकायत दूर कीती जांदी है, की रहेगी चरणजीत सिंह चन्नी दी परफॉर्मेंस ए भी देखना होएगा। बिल्कुल, की जिहड़ी बिजली है पंजाब दे विच उह सस्ती हो जाएगी, की जिहड़ी गैर कानूनी माइनिंग है उह रुक जाएगी, की आम लोकां नूं रेता जिहड़ा उह आराम नाल सस्ता मिल सकेगा, की बिजली समझौते जिहड़े ने उह रद्द कर दित्ते जाणगे, जिहड़े पावर एग्रीमेंट है निजी थर्मल प्लांटां दे नाल जिस ते सवाल उठदे रहे ने, कि जिहड़े होर बहुत सारे अजिहे फैसले ने जिहड़े घर घर नौकरी मिलेगी, नौजवानां नूं नौकरी मिलेगी, कि नशा खत्म होएगा, नशे दा लत टुटेगा या नहीं टुटेगा, ते 4 तों 5 महीने बहुत ही सेंसिटिव भी होण वाले ने, प्रेशर भी बहुत है, जिन्ना प्रेशर अज हाई कमान ते सी फैसला लैण वेले ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਤੋਂ ਕਈ ਗੁਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੁਣ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ 4 ਤੋਂ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਸੁਮਨ, ਇਹ ਵੀ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਧਰਨੇ ਮੁਜ਼ਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਉਹ ਮੋਤੀ ਮਹਿਲ ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ ਬਦਲ ਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿਸ ਥਾਂ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੁੰਦਾ ਆਖਿਰ ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਥਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਧਰਨੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹ ਪੱਕਾ ਕਰਨ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਰੈਗੂਲਰ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹ 6ਵੇਂ ਪੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, 85ਵੀਂ ਸੋਧ ਦੀ ਗੱਲ
गल कर रहे हैं तो बहुत सारे जड़े बेरोज़गार अध्यापक ने चाहे ई टी टी अध्यापक ने बी एड अध्यापक ने टैट पास अध्यापक ने वो नौकरियों की मांग कर रहे हैं। कोई टावर से चढ़ता कोई टेंकियों पर चढ़ता कोई नहर छाला मारदा तो यह सारे वादे जड़े ने किमें पूरे करे किमें जड़ा खाली खजाना है उसका मुँह भरने क्योंकि मनप्रीत सिंह बादल की एक फोटो कल की सोशल मीडिया से वायरल हो रही है। सुमन तुम भी देखी होनी है की लिखा उस फोटो च कोई असर पवेगा की कोई कोई इस तरह का फैसला होगा जिहड़ा पंजाब दे हक दे विच होवे तां इह वड्डे सवाल ने। चरणजीत सिंह चन्नी का जिहड़ा ताज है वह कंडियां दे नाल भरिया होया ताज है कोई इस तरह का नहीं है कि बहुत सौखा जिहड़ा आने वाला क्योंकि समा भी बहुत घट है तो समय दे विच उहनां नूं कुछ करके भी दिखाउणा होएगा। 2022 दीआं वोटां भी नेड़े ने ते अजिहे दे विच कांग्रेस नूं इकजुट रखना जां हुण जिहड़ी नवजोत सिंह सिद्धू जां सुखजिंदर रंधावा दे विच जेकर कोई आपस दे विच खिचोतान हुंदी है फ्रिक्शन वधदी है तो उसनू किवें सॉर्ट आउट कीता जाऊगा। समा बलवान भी बहुत है रणवीर, समा घट भी बहुत है पर समा देखो बलवान भी किन्ना है कि चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री साहब नू टारगेट करदे रहे ने शिकायतां करदे रहे ने ते हुण आप उन्हां शिकायतां नू दूर कर पाउंदे ने या नहीं कि ओ चरणजीत सिंह चन्नी ओही मंत्री ने जिस नू पंजाब चाहुंदा है जो बतौर मुख्यमंत्री पंजाब नू फर्शा तो अर्शा ते लेके जा सकदे ने देखना होएगा। सुमन ए भी सवाल है कि चरणजीत सिंह चन्नी तो पहला जदों सुखजिंदर सिंह रंधावा का नाम चल रहा सीगा तां सुखजिंदर सिंह रंधावा ने कहा के चार महीने तक ही चार दिन ही काफ़ी होंगे ने तो मेरे नायक फिल्म का अनिल कपूर याद आ गया कि एक दिन का सीएम बनया सीगा तो हुण तां दो ढाई तीन महीने हैगे ने कि भ्रिष्टाचार रुक जाएगा कि रिश्वतखोरी रुक जाएगी कि जिहड़ी थाणियां दे विच कचहरियां दे विच जां बहुत सारिया थावां ते लुट जिहड़ी है मचाई हुई है सरकारी दफ्तरां दे विच बिना पैसे तो कम नहीं हुंदा कि वह रुक जाएगा कि समय सिर कम होण लग जाणगे कि जिहड़े सरकारी स्कूलां दी सरकारी हस्पतालां दी कोई जिहड़ी नुहार है वह बदलेगी कि कुछ बदलेगा ये जिहड़ा वड्डा सवाल है कि सिर्फ सीएम बदलना ही काफ़ी है जां कम जिहड़े ने वह भी करन दा तरीका बदलेगा कई फैसले इस तरह दे ने कदों लए जांदे ने ते नवी कैबिनेट जिहड़ी है उस दे विच किहड़े चेहरे शामिल होणगे कदों तक कैबिनेट जिहड़ी नवी बनेगी जां सिर्फ खुद भी कुछ फैसले ले जाएंगे जां फिर नवजोत सिंह सिद्धू दे कहे तो ही फैसले होंगे ये भी वड्डे सवाल ने। पर हम तुहानू तस्वीरां दिखा दिंदे आ जशन दीआं तस्वीरां ओही जशन है जो कुछ ही पल पहला सुखजिंदर सिंह रंधावा दे घर दे बाहर मनाया जा रहा सी। लड्डूआं दे डब्बे हाथ दे विच फड़ के ढोली बुलाए हुए सन ढोल वज रहे सन भंगड़े पाए जा रहे सी पर हुण ढोली जिहड़े ने मेरे ख्याल माइग्रेट कर दिते गए ने हुण ढोली जिहड़े ने चरणजीत सिंह चन्नी दे घर दे बाहर पहुंच चुके ने लड्डूआं दे डब्बे उत्थे पहुंच चुके ने हुण जशन जिहड़े ने चरणजीत एक होर भी इहदे नाल ही सुमन गल करनी जिहड़ी जरूरी है जिवें असीं पहलां भी कह रहे सीगे कि 34% तो वध जिहड़ी आबादी है पंजाब दे विच उह दलित आबादी है ते पहली वार दलित सीएम बनाया गया है तां उन्हां वर्ग लई उस वर्ग लई जिस नूं रीप्रजेंट करदे ने उस भाईचारे दे लई चरणजीत सिंह चन्नी की कुछ करनगे क्योंकि अज भी तुसीं देखो कि पिंडां दे हालात जिहड़े ने तां उह अज भी जिहड़े छोटे छोटे घरां दे विच जां उन्हां कोल घर भी नहीं हैगे हर बार सरकारां जिहड़ियां ने पंज पंज मरले दे प्लाट देण दीआं बड़े बड़े वादे करदियां ने पर वो वादे सिर्फ कागज़ां 'च ही सीमित रह जांदे ने ते वो पूरे नहीं हुंदे हैगे। जिहड़ी गल हैगी है कि उस वर्ग लई की कुछ कीता जाऊगा चरणजीत सिंह चन्नी वल्लों कोई इस तरह जदों कोई बहुत सारे जिहड़े सीएम ने उन्होंने याद किया जाता है जे प्रकाश सिंह बादल की गल की जाती है तो उन्होंने याद किया जाता है कि 1997 दे विच उन्होंने पहली बार जिहड़ी है ट्यूबवैलों की बिजली जिहड़ी वह मुफ्त की हैगी है। आदेश प्रताप सिंह जिहड़े कैरों सीगे जां उस वेले दे मुख्यमंत्री कैरों साहब तो प्रताप सिंह कैरों तो उन्होंने यह याद किया जाता है कि उन्होंने सड़कों का जाल बिछाया जां इस तरह बहुत सारे जिहड़े समय समय मुख्यमंत्री रहे पंजाब दे उन्होंने चंगे माड़े कामों के लिए याद किया जाता है तो हुण जदों चरणजीत सिंह चन्नी भावें कुछ समा लई ही सही तो चरणजीत सिंह चन्नी जिहड़े आ पौने 3 महीने जां 3 महीने उन्हां कोल बचे ने तो उन्होंने किहड़े कामों लिए याद किया जाएगा यह भी सवाल है। बिल्कुल हुण तुहानू तस्वीरां दिखा दिंदे आ तस्वीरां दा रुख करदे आ मौके दीआं इह तस्वीरां ने जशन दीआं इह तस्वीरां ने चरणजीत सिंह चन्नी दे घर दे बाहर दीआं तस्वीरां दिखावांगे। ढोली पहुंच चुके ने तां मुख्यमंत्री बन गए ने पंजाब दे नवें मुख्यमंत्री सिख दलित चेहरा है ते वड्डा अपडेट इस वेले दा कि हाईकमान ने मोहर आखिरकार चरणजीत सिंह चन्नी दे नाम ते लगाई है जिसका रस्मी ऐलान भी हो चुका है।